अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम अदनान है और आप देख रहे हैं मेरा YouTube चैनल जिसका नाम है अदनान स्टूडियो। दोस्तों सबसे पहले तो मेरी तरफ से आप सब दोस्तों को दिली ईद मुबारक। मुझे आप दोस्तों के इतने मैसेज आए हुए थे व्हाट्सएप पर, तो मैंने कोशिश की कि मैं सबको ईद मुबारक कह सकूं, लेकिन जिनको नहीं कह सका उनसे माजरत और उनको मेरी तरफ से दिली ईद मुबारक। तो उसके अलावा दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मैक्स पावर के 1.2 kVA के सोलर इन्वर्टर के बारे में। आज की इस वीडियो में हम इसको अनबॉक्स करेंगे, देखेंगे इसके अंदर हमें क्या क्या चीज देखने को मिलती है, इसकी स्पेसिफिकेशन के बारे में बात करेंगे कि इसके अंदर कितने वाट का या कितने एम्पेयर का MPPT चार्ज कंट्रोलर लगा है और इसके साथ हम कितने सोलर पैनल लगा सकते हैं। इसके अलावा आखिर में दोस्तों इसकी प्राइस के बारे में बात करेंगे। तो चले दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में लगे हुए घंटी के निशान को भी दबा दें ताकि मेरी आइंदा आने वाली हर वीडियो सबसे पहले आपको मिले। तो दोस्तों जैसा कि ये आप देख सकते हैं, ये इन्वर्टर का बॉक्स है। इस एक बॉक्स में 3 इन्वर्टर होते हैं, वो भी डब्बे में पैक होते हैं। आप इसकी पैकिंग देख सकते हैं, इसके ऊपर सब कुछ मेंशन है, उसके ऊपर सारी चीज़ें लिखी हुई हैं। इसमें से हम एक इन्वर्टर बाहर निकाल लेते हैं और इसके ऊपर जो चीज़ें लिखी हैं उसके बारे में थोड़ा तफसील से बात करते हैं। ये मैक्स पावर कंपनी का सोलर इन्वर्टर है जो कि 1.2 kVA में है। आप देख सकते हैं इसके ऊपर वाज़ेह तौर पर MPPT लिखा है, इसके साथ यहाँ पर 18 माह की वारंटी मेंशन है। इस साइड पर इसकी जो LCD की स्पेसिफिकेशन है वो लिखी कि LCD का क्या क्या फंक्शन है। और इस साइड में आप देख सकते हैं ये लिखा हुआ है मैन्युफैक्चरिंग इन ताइवान, यानी कि ये ताइवान में बना है। और यहाँ पर इसका मॉडल नंबर वगैरह लिखा है जिसको हम बाद में देखेंगे। तो सबसे पहले जो इसके ऊपर स्पेसिफिकेशन लिखी है जो कि आप ये देख सकते हैं, सबसे पहले हम इसके बारे में बात कर लेते हैं। इसके ऊपर दोस्तों सबसे पहले नंबर पर लिखा हुआ मॉडिफाइड साइन वेव सोलर इन्वर्टर, जिसका मतलब ये है कि जब आप इस इन्वर्टर को बैटरी की मदद से चलाएंगे या सोलर पैनल से अपना लोड चलाएंगे, उस सूरत में इसके जो आउटपुट के वोल्टेज होंगे वाप्टा वाले, जो कि आउटपुट पर आपका AC का लोड चलाएंगे, वो वोल्टेज स्टेबल नहीं रहेंगे, यानी कि वो कम ज़्यादा होते रहेंगे बैटरी की कैपेसिटी के मुताबिक। जैसे कि हमारे देसी UPS होते हैं, जब हम उनको वाप्टा की मदद से अपना लोड बाईपास करके चलाते हैं उस वक्त उनके जो वोल्टेज हैं वो हमारे जो वाप्टा से जो बिजली आ रही है बिल्कुल उतने वोल्टेज होते हैं। लेकिन जैसे हम उनको बैटरी के ऊपर शिफ्ट करते हैं उस वक्त उनके जो वोल्टेज होते हैं वो ज़्यादा हो जाते हैं, 250, 260, 270। और जैसे जैसे बैटरी डाउन होती रहती है, कम होती रहती है, वैसे वैसे उसके वोल्टेज भी कम होते रहते हैं, यानी कि वो वोल्टेज उसके स्टेबल नहीं रहते। दूसरे नंबर पर इस पर लिखा हुआ है कि बिल्ट इन 50 एम्पेयर MPPT सोलर चार्ज कंट्रोलर। इसके अंदर 50 एम्पेयर का चार्ज कंट्रोलर लगा जो कि MPPT है। और तीसरे नंबर पर इस पर लिखा हुआ 10-20 एम्पेयर यूटिलिटी चार्जिंग। 10-20 का मतलब कि इसके अंदर 2 ऑप्शन है। अगर आपने वाप्टा से अपनी बैटरी को चार्ज करना है, एक 10 एम्पेयर आप सेलेक्ट कर सकते हैं, दूसरा 20 एम्पेयर पर सेलेक्ट कर सकते हैं। यानी कि अगर आपके पास 100 एम्पेयर की बैटरी है आप उसको 10 एम्पेयर पर सेलेक्ट करें, अगर आपकी 200 एम्पेयर की बैटरी है आप उसको 20 एम्पेयर पर सेलेक्ट करें। इससे नीचे दोस्तों लिखा हुआ है MFD यानी कि मल्टी फंक्शनल डिस्प्ले, जिसका मतलब ये है कि इसका जो डिस्प्ले है उसके अंदर काफ़ी सारे फंक्शन है जो कि आप कर सकते हैं। इसके अंदर सेटिंग कर सकते हैं, इसकी चार्जिंग की, आउटपुट की, इनपुट की, आप सारी चीज़ें इसके अंदर देख सकते हैं। उससे नीचे जो और लिखा हुआ है AC सोलर प्रायोरिटी विया MFD। इसका मतलब दोस्तों ये है कि आप इसके डिस्प्ले की मदद से आप इसकी जो चार्जिंग की सेटिंग है वो भी कर सकते हैं कि आपने अपनी बैटरी को चार्जिंग करना है, सोलर से चार्ज करना है या वाप्टा के थ्रू चार्ज करना है। इसके अलावा दोस्तों इसके अंदर स्मार्ट प्रोटेक्शन भी मौजूद है जो कि ओवरलोड और शॉर्ट सर्किट की प्रोटेक्शन है। यानी कि अगर आपके इन्वर्टर से आउटपुट जो लोड आप चला रहे हैं, जो इन्वर्टर से आउटपुट तारें जा रही है, अगर वो आपस में जुड़ जाती हैं, शॉर्ट हो जाती हैं, या आपका जो लोड है वो इन्वर्टर की कैपेसिटी से ज़्यादा हो जाता है, उस वक्त में ये इन्वर्टर उस लोड को ट्रिप कर देगा, आउटपुट आपकी कट ऑफ कर देगा। ये इसके अंदर प्रोटेक्शन मौजूद है। इसके अलावा दोस्तों इसके अंदर SNU का फंक्शन भी मौजूद है, यानी कि सोलर एंड यूटिलिटी, जो मिक्स करके बैटरी को चार्जिंग करती है। अगर आपने बैटरी ज़्यादा एम्पेयर से चार्ज करनी है वो भी इसके अंदर मौजूद है। इसके अलावा इसकी जो बैटरी के वोल्टेज है वो भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं अपनी मर्जी से। और इसके जो आखिर में फंक्शन है वो ये है कि आप इसके जो LCD है इसके ऊपर अपने सारे पैरामीटर देख सकते हैं, अपने वोल्टेज देख सकते हैं बैटरी के, इसके आउटपुट लोड देख सकते हैं, इनपुट वोल्टेज कितने आ रहे हैं वो भी सब कुछ इसके ऊपर LCD के ऊपर देख सकते हैं। तो दोस्तों अब आपने इन्वर्टर के ऊपर लिखी चीज़ें तो देख ली कि इसके ऊपर क्या क्या स्पेसिफिकेशन लिखी हुई है। अब हम इन्वर्टर को भी डब्बे से बाहर निकाल कर देखते हैं कि इन्वर्टर कैसा है दिखने में, और उसके साथ ये भी देखते हैं कि इस डब्बे में इन्वर्टर के साथ और हमें क्या क्या चीज़ें देखने को मिलती है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, मैंने जैसे इन्वर्टर को बाहर निकाला है, इन्वर्टर के साथ ही हमें बैटरी वाली केबल भी मिलती है जो कि आपको अलग से खरीदनी नहीं पड़ेगी, वो इसके साथ ही मौजूद है। इसके साथ ही जो इनपुट वाली केबल है वो भी इसके साथ अटैच है पहले से। इन दोनों केबलों के अलावा दोस्तों इस इन्वर्टर के जो बॉक्स के अंदर हमें सबसे अहम चीज़ मिलती है वो है इसका वारंटी कार्ड, जो कि ये आप देख सकते हैं बिल्कुल सिंपल सा है। जैसा कि मैंने लास्ट वीडियो में 3 kVA का अनबॉक्स किया था, बिल्कुल वैसे ही वारंटी कार्ड है। और इसके साथ आप देख सकते हैं इसके ऊपर वाज़ेह तौर पर लिखा हुआ है 18 माह की ये वारंटी के साथ आता है ये इन्वर्टर। यहाँ पर दोस्तों मैं फिर से आपको एक बात बता दूँ कि जब भी आपने सोलर इन्वर्टर लेना है या कोई भी UPS लेना है, आपने उसका वारंटी कार्ड लाजमी फिल करवाना है। आपने जिस डीलर से लिया उस डीलर की उसके ऊपर स्टैंप होनी चाहिए। उसके अलावा आपका नाम होना चाहिए, जिस तरीके को लिया वो तरीक होनी चाहिए, ताकि बाद में आपने जब इन्वर्टर को क्लेम करवाना है वारंटी में उस वक्त आपको कोई इशू पेश ना आए। इसके अलावा दोस्तों इस इन्वर्टर का हमें साथ में यूज़र मैनुअल भी मिलता है, जिसके अंदर इस इन्वर्टर की सारी तफसील होती है कि आपने इस इन्वर्टर के साथ कौन सी तार लगानी है, किस तरह कनेक्शन करने हैं, कौन सी सेटिंग किस नंबर पर है और किस तरह आपने सेटिंग चेंज करनी है, किस तरह आपने इसको रीसेट करना है। इसकी मुकम्मल तफसील इसके अंदर लिखी होती है।
दोस्तों आप इस इन्वर्टर का डिस्प्ले देख सकते हैं, बिल्कुल सिंपल सा डिस्प्ले है जिसके ऊपर 3 बटन ऊपर लगे हुए हैं और नीचे एक बटन लगा हुआ है जो कि पावर के लिए ऑन ऑफ के लिए है। इसके अलावा नीचे आप देख सकते हैं इसके यहाँ पर आउटपुट वाली सॉकेट लगी हुई है जहाँ पर आप अपना आउटपुट का लोड चलाने के लिए यहाँ पर तार लगाएंगे। और नीचे इसके देख सकते हैं आप जो कि सोलर पैनल से आने वाली तारों को लगाने के लिए कनेक्टर लगा हुआ है। इसके साथ ही ये फैन लगा हुआ है जो कि इन्वर्टर के अंदर से गर्म हवा बाहर फेंकने के लिए और इन्वर्टर को ठंडा करने के लिए है। इसके बाद दोस्तों इसकी साइड में लगी हुई जो कि मेन स्पेसिफिकेशन इसकी वो हम पढ़ लेते हैं। जो सबसे पहले चीज़ के ऊपर लिखी हुई है इसका मॉडल नंबर है जो कि SG1212+ इसका मॉडल नंबर है। और नीचे जो सबसे अहम चीज़ वो लिखी हुई है रेटेड पावर इसकी 1200 VA का है और 900 वाट का है, यानी कि ये 1.2 kVA और 900 वाट तक मैक्सिमम ये लोड उठा सकता है। इसके नीचे दोस्तों लिखा हुआ DC इनपुट, ये 12 वोल्ट DC और 76 एम्पेयर मैक्सिमम ये बैटरी से ले सकता है। इसका मतलब आप इसके साथ एक बैटरी लगाएंगे और बैटरी आपने इसके साथ लाजमी लगानी है। इसके नीचे लिखा हुआ है AC आउटपुट जो कि 230 वोल्ट और 5.2 एम्पेयर ये मैक्सिमम AC के दे सकता है। नीचे इसका AC चार्जर मोड लिखा हुआ है जो कि AC इनपुट 230 वोल्ट और 5.2 एम्पेयर ये ले सकता है। DC आउटपुट ये दे सकता है 13.5 वोल्ट DC और 20 एम्पेयर और 10 एम्पेयर, दो इसके अंदर सिलेक्शन है। इसके बाद दोस्तों आखिर में आप देख सकते हैं इसका जो सोलर चार्जर मोड है उसके अंदर ये आप देख सकते हैं ये 50 एम्पेयर का इसके अंदर चार्ज कंट्रोलर लगा है जो कि MPPT में है। सिस्टम वोल्टेज इसके 12 वोल्ट DC है, यानी कि इसके साथ 12 वोल्ट की बैटरी होना लाजमी है। इसके साथ बैटरी अटैच होगी तभी ये काम करेगा, ये बगैर बैटरी के नहीं चलता। नीचे आप देख सकते हैं इसकी जो ऑपरेटिंग वोल्टेज है वो 15 वोल्ट DC से 80 वोल्ट DC तक है, यानी कि कम से कम सोलर से आपको 15 वोल्ट आनी चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा आप 80 वोल्ट तक आप इसको दे सकते हैं। इसके बाद देख सकते हैं आप मैक्सिमम सोलर वोल्टेज जो कि 100 वोल्ट DC तक ये सोलर से मैक्सिमम तक बर्दाश्त कर सकता है, इससे ज़्यादा ये बर्दाश्त नहीं करेगा। अब आखिर में दोस्तों बात कर लेते हैं इसकी कीमत के बारे में। ये जो इन्वर्टर है मैक्स पावर का 1.2 kV का MPPT चार्ज कंट्रोलर वाला, इसकी कीमत है 15,200 रुपये। इसके साथ आप 1000 वाट से लेकर 1200 वाट तक के मैक्सिमम सोलर पैनल इसके साथ लगा सकते हैं। तो दोस्तों आज की ये वीडियो आपको कैसी लगी मुझे नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। अगर आप ये इन्वर्टर खरीदना चाहते हैं तो नीचे दिए गए मेरे WhatsApp नंबर पर आप मैसेज कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई दोस्तों तो वीडियो को लाइक कर दें, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दें और मजीद ऐसी वीडियो देखने के लिए यहाँ पर लगे हुए बटन को दबाकर आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा दोस्तों, दुआओं में याद रखिएगा।